तो लगा दिया, कंप्लीट हो गया इधर से। तो अभी हम लोग मशीन को उठाएंगे। फिलहाल मशीन गियर बॉक्स लग चुका है, तो लग गया। अभी ये कंप्लीट हो गया फिलहाल। अभी इसको हम लोग थोड़ा सा नीचे से सफाई करेंगे खिड़कियाँ को। हम लोग इसको तो अभी इसको हमने खोल लेंगे। तो अभी तो ये जो ड्राम है, ये ड्राम जब घूमता है, स्पिन होता है तब घूमता है। ये लगाएंगे इसके अंदर। तो ये लगाने के लिए हमें पहले इसको साइड करना होगा। साइड करने के बाद हम ड्राम को लगाएंगे। इसको अंदर दिखा दो। हाँ, ड्रम को ऐसा लगेगा। और ये लगाने के बाद हम लोग इसका नट लगाएंगे। इसका 4 नट है। इसको गोटी देंगे।
ये सब करने के लिए हमें सबको गोटी लेना ज़रूरी है। गोटी बिना आप कुछ नहीं कर पाएंगे। अब इसका हम पल्सेटर लगाएंगे। ये इसका पल्सेटर है, ये लगाएंगे। पल्सेटर पल्सेटर का नट लगाएंगे। अब इसको चलाएंगे। इसको ऑन करते हैं। तो इसको हम लोग ठीक से बैठे इसको ऑन करते हैं। ऑन किया, इसको पहले स्टार्ट करके देख लेते हैं। तो ये घूम रहा है। अभी इसका हम लोग स्पिन चलाएंगे फॉर अप, जिसमें प्रॉब्लम था। स्पिन चला दिया। ठीक है, घूमना स्टार्ट हो गया। कैसे दिख रहा है देखिए। यहाँ पे जब घूम रहा था काफ़ी आवाज़ कर रहा था। तो चलो ठीक है, पूरे वीडियो हम लोग आपको दिखा दिया। ये मैकेनिज़्म हम लोग चेंज किया है अभी टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन का। हम ये बताएंगे कोई भी वॉशिंग मशीन हो, चाहे फ्रंट लोड हो चाहे टॉप लोड हो, उसका मैकेनिज़्म हो या स्पाइडर या गियर बॉक्स हो, आप चेंज कर सकते हो। अगर कोई दिक्कत आता है तो आप हमें वीडियो में कमेंट कर सकते हो। जो कोई प्रॉब्लम हो रहा है या किसी भी इसका जो सर्किट बोर्ड है, जो सर्किट बोर्ड ये भी अगर रिपेयर के लिए कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट कर सकते हो। और कोई ब्रांड का वॉशिंग मशीन हो उसको वैल्यू दीजिए। आपको नया लेने से पहले आप इसको रिपेयर करने का ट्राई कीजिए। हाँ, अच्छा टेक्नीशियन सर्विस या रिपेयर कराइए तो आपको कोई ना कोई सोल्यूशन निकल के मैक्सिमम आपको काफ़ी पैसा सेव कर देंगे। क्योंकि हर चीज़ चेंज होता है, कोई भी एसी हो चाहे वॉशिंग मशीन हो चाहे फ्रिज हो, कोई भी स्पेयर पार्ट अवेलेबल मिल जाता है। थोड़ा टाइम लगता है, बट सही से अगर काम करोगे, प्रोफेशनल अगर टेक्नीशियन होगा तो डेफिनेटली आपको हर चीज़ आसान कर देगा या आपका पैसा बचत कर देगा। चलो नमस्ते, गुड बाय।